Hello everyone. So today we are going to cover up section number 160 of the Companies Act 2013, and this is given on page number 1.17 of the study material. So let's start with the section. The section's heading says right of persons other than the retiring directors to stand for directorship. So ye kaun se directors per section nahi lagega, ye retiring directors per section nahi lagega, jo bhi director retire ho raha hai by rotation us par ye section nahi lagega, section 160. To ye kis par lagega, jab bhi koi bhi director appoint hota hai company ke andar other than the retiring director, to wo kis tarike se hota hai wo is section mein bataya hua hai, theek hai. So a person who is not a retiring director is also eligible to stand for directorship. Section 160 of the Act and Rule 13 of the Companies Appointment and Qualification of Directors Rules 2014 contain the provisions in this respect. These are discussed as under. First of all, there is a requirement of written notice. The written notice can be given either by the person who is interested to be a director of the company, or it can be given by any other member of the company who thinks ki ye particular person is he is eligible to be appointed as a director. So koi bhi de sakta hai. Ab dono ke liye kya kya provisions hai wo hum ek bar read kar lete hain. So first point mein us person ke liye likha hai jo khud director banna chahta hai. A person who is not a retiring director shall be eligible for appointment as a director at any general meeting if he has left at the registered office of the company a notice in writing under his hand signifying his candidature as a director at least 14 days before the meeting. So jis din meeting ke andar appointment hone wala hai usse at least 14 days pehle agar us person ne kya kiya, ek written notice de diya hai company ke registered office par ki wo interested hai to be a director, to us case mein उस पर्सन को नोटिस देना पड़ेगा 14 डेज पहले, एटलीस्ट उससे पहले भी दे सकता है बट एटलीस्ट 14 डेज पहले किस कहाँ पर देना पड़ेगा, रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ द कंपनी में देना पड़ेगा. नेक्स्ट, इंस्टेड ऑफ अबव पर्सन, मतलब अगर ये नहीं देता तो कौन दे सकता है, सम अदर मेंबर ऑफ द कंपनी हु इंटेंड्स टू प्रपोज सच अदर पर्सन एज अ डायरेक्टर कैन ऑल्सो लीव अ रिटन नोटिस एट द रजिस्टर्ड ऑफिस ऑफ द कंपनी signifying his intention to propose the other person as a candidate for the directorship at least 14 days before the meeting. So, अगर ऊपर जो mention करा हुआ person, मतलब जो खुद director बनना चाहता है उसको छोड़कर कोई और member है company का, वो भी written notice दे सकता है, उसके लिए भी same compliance है, 14 days पहले at least आपको notice देना पड़ेगा registered office of the company में. अब इसमें लिखा हुआ है कि वो पर्सन, वो मेंबर ऑफ द कंपनी देगा जो इंटेंट करता है किसी और बंदे को डायरेक्टर बनाने के लिए, ठीक है. सो उसके लिए भी सेम हो गया. अब सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है कि नोटिस के साथ साथ आपको क्या और देना पड़ेगा. सो द रिटन नोटिस नीड्स टू बी कंपनीड विद द डिपॉजिट ऑफ ₹1,00,000 और सच हायर अमाउंट एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड. सो ₹1,00,000 का डिपॉजिट भी आपको साथ में देना पड़ता है, या फिर कोई और हायर अमाउंट अगर प्रिस्क्राइब है तो वो अमाउंट आपको देना पड़ता है नोटिस के साथ. अगर ऐसा अमाउंट नहीं रखते तो फिर तो कोई भी बंदा आके नोटिस दे के चला जाता कि मुझे डायरेक्टर बना दो. यहाँ पर ये इंश्योर करने के लिए कि एलिजिबल पर्सन या फिर जिनको लगता है जो एक्चुअल में जेन्युइनली इंटरेस्टेड है वो ही अपना नोटिस दें, ये नहीं कि टाइम पास करने के लिए हमारे पास हज़ारों नोटिसेज आ गए कि हज़ार लोग इंटरेस्टेड हैं और पता चला कि कोई भी ढंग का डायरेक्टर बनाने लायक बंदा नहीं था. तो इसीलिए मनी मॉनिटरी टर्म्स में एक रिक्वायरमेंट डाली गई जिससे कि क्या हो, सिर्फ जो भी सीरियसली बनना चाहते हैं, जेन्युइनली इंटरेस्टेड हैं और उनको लगता है उनमें वो कैपेबिलिटीज़ हैं, वो ही आगे आकर नोटिस दें. सो द रिटन नोटिस नीड्स टू बी कंपनीड विद द डिपॉजिट ऑफ ₹1,00,000 और सच हायर अमाउंट एज मे बी प्रिस्क्राइब. बट कुछ एक्सेप्शन है कि कहाँ कहाँ पर ये ₹1,00,000 पे करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती. तो कब कब नहीं होती, द रिक्वायरमेंट ऑफ डिपॉजिट ऑफ ₹1,00,000 शैल नॉट अप्लाई इन 3 केसेस. फर्स्ट, व्हेन द इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इज बीइंग अपॉइंटेड, तो उस केस में आपको ये ₹1,00,000 देने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है क्योंकि ऑलरेडी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को हमने देखा है कि उसको ऑलरेडी बहुत सारी डिस्क्वालिफिकेशंस को पार करते हुए आना पड़ता है. सेक्शन 149 सबसेक्शन 6 के हिसाब से उसके काफ़ी सारे क्राइटेरियाज है जिस पर उसको टेस्ट किया जाता है, तो उसके बाद जो बंदा आ रहा है उससे डिपॉजिट लेने की ज़रूरत नहीं है. दूसरा, इन केस ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ अ डायरेक्टर रिकमेंडेड बाय द नॉमिनेशन रेमुनरेशन कमिटी इफ एनी कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर द सेक्शन 178 सबसेक्शन 1. तो कंपनी के अंदर कोई नॉमिनेशन रेमुनरेशन कमिटी है जिसका काम ही यही है, तो उस केस में अगर उसने, उस कमिटी ने अपॉइंटमेंट के लिए सजेशन दिया है, रिकमेंडेशन दिया है, तो उसमें केस में भी डिपॉजिट पे करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि कंपनी से ही, कंपनी की ही कमिटी से पैसे लेना, डिपॉजिट लेना इज़ ऑफ नो यूज़.
Second, in case of appointment of a director recommended by the board of directors of the company, where such company is not required to constitute a nomination and remuneration committee, अब nomination remuneration committee नहीं है तो board of directors ने recommend कर दिया तो उस case में भी there is no requirement, क्योंकि board of directors क्यों pay करेंगे ना 1,00,000 rupees, company का पैसा company को देना is not a good option, ठीक है. फिर आ जाता है action by company. The company shall inform its members regarding the candidature of a person for the office of a director in accordance with the manner prescribed in Rule 13 of the Companies Appointment and Qualification of Directors Rules 2014. The same is stated below. So company इन क्या करेगी, company अपने members को inform करेगी इस बारे में, किस बारे में, कि ये candidate है जिसका recommendation आया है और उसके हिसाब से फिर वो Rule 13 को follow करेंगे. सो यहाँ पर क्या किया है, कंपनी ने सिर्फ मेंबर्स को इन्फॉर्म किया अबाउट द कैंडिडेचर दे हैव रिसीव्ड वाया नोटिसेस. नाउ एट लीस्ट 7 days बिफोर द जनरल मीटिंग द कंपनी शैल इन्फॉर्म इट्स मेंबर्स अबाउट सच कैंडिडेचर. तो इस कैंडिडेचर के बारे में मेंबर्स को कितने दिन पहले पता होना चाहिए, कम से कम 7 दिन पहले. नोटिस कितने दिन पहले आना था, एटलीस्ट 14 days पहले. तो इसके बारे में कंपनी को 14 days पहले ही पता चल गया था, तो 14 का आपको 7 days का टाइम दिया, 7 days के बाद तो आपको एटलीस्ट बताना ही पड़ेगा टू द मेंबर्स ऑफ द कंपनी. नाउ कैसे बताओगे, बाय सर्विंग इंडिविजुअल नोटिसेस थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मोड टू सच मेंबर्स हु हैव प्रोवाइडेड देयर ईमेल एड्रेसेस फॉर कम्युनिकेशन पर्पसेस एंड इन राइटिंग टू ऑल अदर मेंबर्स. तो अगर आपके पास मेंबर्स का ईमेल एड्रेस है तो ईमेल कर दो उनको, या फिर ईमेल एड्रेस नहीं है तो आप उनको राइटिंग में किसी तरह से भेज दो. अब इस नोटिस को आप क्या करोगे, साथ ही साथ वेबसाइट अगर आपकी कोई है कंपनी की तो वेबसाइट पर भी आपको प्लेस करना पड़ेगा. तो दोनों रिक्वायरमेंट्स कंप्लाई करनी है, क्योंकि दोनों के बीच में पॉइंट लिखा हुआ है एंड, ठीक है. सो आपको इंडिविजुअली भी सर्व करना है प्लस आपको वेबसाइट पर भी ये नोटिस लगाना है. नाउ व्हेन देयर इज़ नो नीड टू सर्व द नोटिसेस इंडिविजुअली, कब आपको नोटिस इंडिविजुअली सर्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, जब आपने इस नोटिस को क्या किया है, एडवर्टाइज कर दिया है, आपने कैंडिडेचर को एडवर्टाइज कर दिया है एटलीस्ट 7 days बिफोर द मीटिंग. किस तरीके से, एक तो आपको जिस भी जगह पर, जो भी रजिस्टर्ड ऑफिस है कंपनी का, वहाँ के डिस्ट्रिक्ट में जो भी लैंग्वेज यूज़ होती है, वर्नैकुलर लैंग्वेज यूज़ होती है, उस लैंग्वेज में आपने न्यूज़पेपर प्रिंट करवाया है, या और साथ ही साथ आपने एटलीस्ट एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में भी इस चीज़ का मेंशन कर दिया, ये प्रिंट करवा दिया और वो डिस्ट्रिक्ट में सर्कुलेट हो रहा है. सो आपको दोनों चीज़ें करनी है, एक तो वर्नैकुलर न्यूज़पेपर के अंदर भी लिखवाना है, एडवर्टाइज़ करवाना है, और इंग्लिश न्यूज़पेपर के अंदर भी एडवर्टाइज़ करवाना है. आपने ये दोनों काम कर दिए एटलीस्ट 7 days बिफोर दी मीटिंग, तो उस केस में माना जाएगा यू डू नॉट नीड टू सर्व इंडिविजुअल नोटिसेस थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक मोड और इन राइटिंग टू द मेंबर्स, ठीक है. तो ये आपका हो गया कैसे नोटिस, कंपनी के पास जब नोटिस आता है तो कंपनी क्या करती है, ये सारे प्रोसीजर्स करती है, ठीक है. अच्छा, अब बात आती है जो डिपॉजिट लिया था 1,00,000 rupees या सच हायर अमाउंट एज में भी प्रिस्क्राइब वाला, वो 1,00,000 rupees आप सारा का सारा फोफीट कर लोगे या कुछ वापस भी करोगे. अब देखो, जिस बंदे ने 1,00,000 rupees दिए थे और वो कॉन्फिडेंट था कि वो एलिजिबल है टू बी अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर ऑफ द कंपनी, तो उस केस में अगर वो अपॉइंट हो जाता है तो जाहिर सी बहुत अच्छी बात है, हमें तो एक अच्छा डायरेक्टर मिल गया कंपनी के लिए, तो वी शुड रिफंड दैट अमाउंट टू दैट डायरेक्टर अगर वो अपॉइंट हो जाता है. अब ये तो हो गए उस डायरेक्टर की बात. अब 10 की एप्लीकेशन 10 के नोटिस आए तो 10 में से तो एक ही बनाया हमने डायरेक्टर, तो बाकी 9 लाख रुपए गए, हाँ जी गए. लेकिन अगर कोई एक ऐसा डायरेक्टर भी था, अगर कोई ऐसा डायरेक्टर भी था उन 9 people में से जिसको 25% ऑफ द वोट्स से ज़्यादा मिले थे, मोर देन 25% ऑफ द टोटल वैलिड वोट्स मिले थे, मतलब जो वोट्स वैलिड थे उसमें से 25% से ज़्यादा वोट्स एक बंदे को मिले थे, तो उस केस में क्या होगा, वो बंदा भी एलिजिबल था कहीं ना कहीं, बट हाँ उसको मेजॉरिटी नहीं मिल पाई इसीलिए उसका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ. तो कोई बात नहीं, हम उसका भी डिपॉजिट रिफंड कर देंगे. तो दो तरीके के लोगों को डिपॉजिट रिफंड हो जाएगा, कौन से, एक या तो आप डायरेक्टर ही बन गए कंपनी के, और दूसरा वाला वो जिनको 25% ऑफ द टोटल वैलिड वोट्स से ज़्यादा मिला था. 25% मिला तो नहीं मिलेगा डिपॉजिट वापस, लेकिन 25% से ज़्यादा मिला तो उस केस में रिफंड हो जाएगा. So the amount of deposit shall be refunded to such person or as the case may be to the member if the person proposed gets selected as a director or gets more than 25% of the total valid votes cast either on the show of hands or on poll, whatever way was used. उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है. नोट नंबर 1 पे आते हैं. फॉर द पर्पसेस ऑफ सेक्शन 160 द एक्सप्रेशन रिटायरिंग डायरेक्टर मींस अ डायरेक्टर रिटायरिंग बाय रोटेशन, ये हमें ऑलरेडी पता था, हम पढ़ चुके थे सेक्शन 152 सबसेक्शन 7 के हिसाब से.
Now, note number two, not all the directors are the retiring directors. ये हमें पता है सारे के सारे directors retiring directors नहीं होते. Therefore, if an additional director or an alternate director या फिर nominee director या फिर director appointed to fill the casual vacancy is to be reappointed as a regular director. मतलब इस category के section 161 वाले category के जो directors थे उनको आपको क्या करना है, अब regular director की तरह अगर appoint करना है general meeting के अंदर, तो आपको section 160 का compliance करना पड़ेगा. मतलब ये पूरा procedure follow करना पड़ेगा, ठीक है. सिमिलरली अगर कोई डायरेक्टर है जो रिटायर हो रहा है बाय रोटेशन, ठीक है, और उसका रीअपॉइंटमेंट नहीं हो रहा, रीअपॉइंटमेंट नहीं होता, तो हम क्या करते हैं, न्यू डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट करते हैं. तो जो न्यू डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट होगा दैट विल ऑल्सो बी डन एज पर सेक्शन 160, ठीक है. तो जब भी आपको अपॉइंटमेंट करना होता है जनरल मीटिंग के अंदर, यू हैव टू फॉलो सेक्शन नंबर 160. सो नॉट ऑल दी मेंबर्स आर रिटायरिंग डायरेक्टर्स, देयरफॉर इफ एन एडिशनल डायरेक्टर और एन ऑल्टरनेट डायरेक्टर nominee director or a director appointed to fill the casual vacancy is to be appointed as a regular director at the general meeting, the procedure prescribed by section 160 is required to be followed. Similarly, where a director retires by rotation, but instead of reappointing him, a new person in his place is proposed to be appointed, the provisions of section 160 would be attracted. So, I hope this is clear till now. If not, let me know about it. I'll make sure कि आपको मैं और अच्छे से explain कर पाऊँ, ठीक है. आप मुझे बता सकते हैं अगर आपको कोई भी topic में problem आती है, ठीक है. अब next वाले पेज पर आ जाते हैं जिस पर clarification दी हुई है कि जो निधि companies हैं, निधि companies के केस में वो 1,00,000 रुपये का जो deposit हमने mention किया है ना section के अंदर, उसके लिए हम आपको थोड़ा सा relief देते हैं. वो आपका जो 1,00,000 है उसमें से 1,00,000 हटा दो, 10,000 rupees का deposit है, ठीक है. तो 1,00,000 हटाकर 10,000 दे दो, रिटर्न नोटिस के साथ 10,000 रुपये का आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट देना पड़ेगा, ठीक है. और साथ ही MCA ने एक और सर्कुलर इशू करके क्लैरिफिकेशन दिया कि जो सेक्शन 8 कंपनीज़ हैं, ये ऊपर वाला तो निधि कंपनीज़ के लिए था, अब सेक्शन 8 कंपनीज़ को क्या रिलीफ दिया, उनको बोला कि जो 1,00,000 रुपीज़ का डिपॉजिट था उनके लिए कोई 10,000 की लिमिट नहीं की है, 10,000 की लिमिट इज़ ओनली फॉर द निधि कंपनीज़. उन सेक्शन 8 कंपनीज़ के लिए बोला गया कि जो 1,00,000 रुपीज़ का डिपॉजिट था वो फोफीट करना है या रिफंड करना है, ये हम सेक्शन 8 कंपनीज़ के ऊपर ही छोड़ते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के ऊपर ही छोड़ते हैं कि वो रिफंड करना चाहते हैं, फोफीट करना चाहते हैं. कब? जब डायरेक्टर को 25% से ज़्यादा के वोट्स भी मिले थे फिर भी वो रिफंड करे या ना करे, दैट इज़ अप टू दी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ सेक्शन 8 कंपनीज. सो सेक्शन में तो लिखा था कि अगर 25% से ज़्यादा के वोट्स मिलते हैं तो आपको क्या होगा, रिफंड हो जाएगा. बट सेक्शन 8 कंपनीज़ को ऑप्शन दे दिया कि 25% से ज़्यादा भी मिला है तो मर्जी है, रिफंड करना रिफंड करो, फोफीट करना है फोफीट करो. बट हाँ, ऑब्वियसली जब डायरेक्टर बन जाएगा तो उस केस में कोई एग्जेम्पशन नहीं है, उस केस में तो आपको रिफंड करना ही पड़ेगा, ठीक है. एग्जेम्पशंस पर आ जाते हैं. नॉन एप्लीकेबिलिटी ऑफ सेक्शन 160, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है हर एक सेक्शन का कि ये सेक्शन किस पर नहीं लगेगा. अगर आपको यही नहीं पता तो आप हर कंपनी के ऊपर ये सेक्शन अप्लाई कर दोगे, विच इज़ रॉन्ग. काफ़ी सारी कंपनीज़ को एग्जेम्पशन दी हुई है सेक्शन 160 थे, मतलब उनके ऊपर ये वाला पूरा प्रोसीजर नहीं लगेगा. तो किस किस पर नहीं लगेगा? एक तो गवर्नमेंट कंपनी पर नहीं लगेगा जिसका 100% पेड अप शेयर कैपिटल किसके पास है, गवर्नमेंट के पास ही है, चाहे फिर वो CG हो, चाहे SG हो, चाहे फिर दोनों का कॉम्बिनेशन हो. सो अगर एंटायर पेड अप शेयर कैपिटल ऑफ द गवर्नमेंट कंपनी इज़ हेल्ड बाय दी गवर्नमेंट ओनली, तो उस केस में क्या होगा, उन पर ये सेक्शन 160 अप्लाई नहीं होगा. सिमिलरली अगर ऐसी गवर्नमेंट कंपनी जिसका 100% पेड अप कैपिटल इज़ विद द गवर्नमेंट, उसकी ही सब्सिडरी है, तो उस केस में भी 100% होनली ओन सब्सिडरी है, उस केस में भी उस पर ये सेक्शन नहीं लगेगा. फिर अगर कोई प्राइवेट कंपनी है तो प्राइवेट कंपनी पर भी ये सेक्शन नहीं लगता. और सेक्शन 8 कंपनीज़ के अंदर बताया हुआ है कि आपको एग्जेम्पशन दे रखी है अगर उस सेक्शन 8 कंपनी के आर्टिकल्स ने ये चीज़ प्रोवाइड करी हुई है कि जो इलेक्शन होगा वो बाय बैलेट होगा. अगर सेक्शन 8 कंपनीज़ के इलेक्शन बाय बैलेट हो रहे हैं तो सेक्शन 8 कंपनीज़ को भी सेक्शन 160 से एग्जेम्पशन दे दी गई है, बट सिर्फ इसी केस में दी है. क्योंकि हमने ऊपर पढ़ा ना सेक्शन 8 कंपनीज़ के लिए वो थोड़ा सा एग्जेम्पशन है, क्लैरिफिकेशन है कि वो फोफीचर वाला डिपॉजिट का, तो ऑब्वियसली सेक्शन तो लगेगा, हर केस में लगेगा. लेकिन कुछ एक्सेप्शन है. कौन सी एक्सेप्शन है? वो वाली सेक्शन 8 कंपनी जिसके आर्टिकल्स ने प्रोवाइड किया कि जो वोटिंग होगी दैट विल बी डन बाय द बैलेट. अब इन सब के लिए ऑब्वियसली कॉमन पॉइंट हमें पता ही है कि सेक्शन 137 और सेक्शन 92 का कंप्लायंस तो किया ही होना चाहिए सारी की सारी कंपनीज ने. कौन सी? गवर्नमेंट कंपनी जिसका 100% पेड अप शेयर कैपिटल इज विद द गवर्नमेंट, उसी गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी, प्राइवेट कंपनी और सेक्शन 8 कंपनीज जिसके AOA में लिखा है कि जो वोटिंग होगी दैट विल बी बाय बैलेट्स. ठीक है,
ठीक है. तो ये हमारा पूरा हो जाता है सेक्शन नंबर 160 विच इज़ ऑल अबाउट राइट ऑफ पर्सन्स अदर दैन द रिटायरिंग डायरेक्टर्स टू स्टैंड फॉर द डायरेक्टरशिप. सो आई होप यू लाइक्ड दिस कंटेंट एंड इफ नॉट डू लेट मी नो इफ देर आर एनी सजेशंस और इम्प्रूवमेंट्स दैट आई कैन मेक. एंड ओके, सो फॉर टुडे दैट्स ऑल एंड विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. Till then, bye-bye.